हेलो स्टूडेंट्स, इंग्लिश में बच्चों, जैसा कि मैंने आपको साउंड ऑफ वॉवल A, E, I, O, U इन सब वॉवल्स के अलग अलग वर्ड करवाए थे। आज मैं आपको इन सारे वॉवल्स के एक साथ वर्ड्स करवाऊंगी। ओके, तो देखिए साउंड ऑफ वॉवल ए के C-A-T कैट, B-A-T बैट, ई के S-E-A-C, K-E-E-P कीप, आई के RICE राइस, NINE नाइन, ओ के HOT हॉट, COT कॉट, यू के DUE ड्यू, LUCK लक। डू दिस वर्क इन योर कॉपी। ये वर्क आपको बच्चों अपनी नोटबुक में करना है और मुझे सेंड करना है। आप एक बार फिर से देखिए इन सारे वॉवल्स के वर्ड। C-A-T कैट, B-A-T बैट, S-E-A-C, K-E-E-P कीप, RICE राइस, NINE नाइन, HOT हॉट, COT कॉट, DUE ड्यू, LUCK लक। ओके स्टूडेंट्स।